बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद कर रहा कि तमाम दोस्त पे नबरा ठीक ठाक हो सन। मैं चौधरी अनीस सोचता तकने पे यूट्यूब चैनल अनीस स्क्वाड जी व्यूअर्स जिसा कि इंट्रो भी तक क्या उसी कि अज शदीद किस्म की बारिश रही है। बारिश लेनी वजह तू जड़े नाले ने इतने पूरे इलाके ने उस तक किस्म पहाड़ वगैरह ने ये एक जगह तो गुजरने न जिसने नाया दवाक तो अज इंशाल्लाह उस तरह विजिट कराने कि क्या कोई सिचुएशन होता नहीं क्योंकि सारा जड़ा पानी है इधर ना सारा बारिश ना उतों गुजरना फिर अगर दरिया पूंछ भी जेदा शामिल हो जाना तो अज इंशाल्लाह उत्थै जुलने तो उत्थै सिचुएशन वगैरह दसने क्या कुछ सूतलात है। शुरू करें वीडियो। अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो रिक्वेस्ट है कि हमारे यूट्यूब चैनल की सब्सक्राइब करिए। बाकी नाल इसे रोडा ने सूतलात दसने जी जरा इतों पराई रोड है इस टाइम इतना मौजूद है मैं तरनोड़ ने कोल पर सस्याले मकाम पर इतना चेक कर सकते कि काफ़ी ज़्यादा इतों रोड त्रुटी चुकी है बारिश की वजह तो तकरीबन पहले भी त्रुटी सी लेकिन अज और ज़्यादा त्रुटी गई है। चेक कर सकते हो लैंड स्लाइडिंग की वजह तो इतों पानी गुजरना पूरा जरा पहाड़ी पुछना इतों गुजरने की वजह तो इतों जी सारी रोड है त्रुटी चुकी है। तो किस गुना की सख्ती वाले मार रहे हैं लोग मैं सख्ती वाले मारने का कोई पता नहीं सुई मैं तो ही पैदा खलने नहीं जान बिल्कुल भी नहीं।
रश भी जनाब चेक कर सकते हो, काफ़ी ज़्यादा रश बह चुका है। रात फाइनली खुल गई है। जी भी बहुत साथ मौजूद हैं इस टाइम मंसूर साहब बाकी आकब साहब मौजूद हैं इतना। पहले तो इतना जड़े सी रश बहुत ज़्यादा सी, तो तक्की सकने हो कि इतना जड़ा बारात सी कलती भी सी, लेकिन हूँ तक्की सकने हो कि पानी थोड़ा लथा है तो फिर बारात तो टुरी पी है। तो मैं इतना मौजूद हाँ मंसूर साहब ये कवर वगैरह करने इंशाल्लाह से मनाजर और भी दसने कि अगर क्या कोई होना आया तो हूँ तकरीबन पानी जरा सी वो ले गया। गड्डियाँ रार पर ना हो बिल्कुल। इस टाइम सतकी सकने कि काफ़ी ज़्यादा अवाम इतना जमा हो चुकी है। गड्डियाँ तो मोटरसाइकिलों ज़्यादा बंदे नहीं, अवामी जो बंदे नहीं इतने रहने वाले वो इस नज़ारे तक ने आए ना। ताकि उससे पहले भी एक शॉट दसी सी कि एक बंदा इसने बिल्कुल ऊपर चढ़े सी कि इतना खतरनाक है कि तू बंदा जरा भी स्लिप हो जाए तो तू जो बंदा बुंटे पे कोई चांस नहीं तू बचने ने। फिर भी लोग इतना तकने दसने तो बाकी मनाजर से दसने कि क्या कुछ होना आया। तो हूँ तकरीबन सौ तक गड्डियाँ रार पार होनियां बाहर भी तकने हो बंदे खलते हैं वगैरह सेल्फियाँ वगैरह फोटो वगैरह किन्ने। जी बिल्कुल व्यूवर्स, जैसा कि उसी इलाका दसिया बुन जगह सी दो वक्त पानी वगैरह चढ़िया सी। तो इस टाइम मैं मौजूद हाँ इत्थे साई सकने कि सस्याले जगह जाने न, लेकिन इत्थों जड़ा व्यूश ना या पूरा जतरनोट है उसमें काफ़ी खूबसूरत व्यूश ना। कैमरा मैन जरा दसन इत्थे कि काफ़ी खूबसूरत पूरा जतरनोट इलाका है। नाला जेडे पहाड़ न जेडे बड़े पहाड़ न जिन्होंने नाल अगे एरिया लगना या नाड़ ना वो बिल्कुल सदकी सकने हो। जी बिल्कुल ऐसा चेक कर सकते हो कि ये इलाका है तरनोट बारिश बाद इसने मनाजर चेक कर सकते हो। आ चुके हैं घर जिस कि सिचुएशन दसी है दवक नहीं काफ़ी ज़्यादा उत्थे पानी चढ़िया सी। सिलाबी रेला साई सकने हो वो चढ़िया सी इस पिछे जेडे भी पहाड़ तकने हो इन्हें सारे ना जड़ा पानी सी सारे नाले वगैरह ना मिक्स होई तो वह एक पॉइंट है दवक उतों टेना आ तो फिर उतों जड़ा दरिया पहुंचा उसने शामिल हो जाना। उम्मीद करना सो यानी वीडियो पसंद आई उसी ये वीडियो तकने वास्ते हमारे चैनल की करी कि सब्सक्राइब। मिलने एक न्यू वीडियो विच अल्लाह हाफिज़।